हेलो गाइस, देखो मेरी पूरी पल्ली गीली हो चुकी है। इधर से अंदर ठंडी ठंडी हवा जा रही है। अभी बहुत तेज आंधी चली थी जिससे ये पूरी बुड़ चुकी है। देखो मौसम कैसा ख़राब हो रहा है पूरा एकदम। अभी बच्चों के लिए ये तो पर्दा खेलना पड़ेगा नीचे, या इनको सर्दी जुकाम हो जाएगा, नहीं ये मर जाएंगे ऐसे। पूरा तूफान आंधी हो रही, बहुत तेज आ रही है 2-3 घंटे से ये देखो इस साइड से उठा दिया हमने। थोड़ा ठंडा होया है मौसम तो इसलिए हमने उठा दी। गर्म मौसम में नीचे रखनी पड़ती है, इसको उठा दिया। मौसम जो कि बहुत ज़्यादा गंदा हो रहा है, बारिश आने वाली जैसे हो रहा है। और आपको दिखाता हूँ मैं अंदर जाकर कि कैसा है अभी सिस्टम पूरा। ये पूरा बाहर से हमने उठा दिया यार। ये देखो कैसे साफ़ हो रहा है एकदम।